बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल कुक विद सदफ में खुशामदीद। आज हम आपके लिए जो रेसिपी लाए हैं वो है बकरे के पाए। हमारे यहाँ बहुत ही अच्छे बनते हैं। इंशाल्लाह इस दफ़ा आप रेसिपी ट्राई करें, बहुत अच्छे बनेंगे आपके भी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे बकरे के पाए। इनको धोना शुरू करते हैं। इनको धोने के लिए हम खुश्क आटे का इस्तेमाल करेंगे। खुश्क आटा आपने लेकर इनके ऊपर छिड़क देना है और उसके बाद अच्छे से मलना है। अच्छे से मलने से ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। अच्छे से मलने के बाद आपने इसको पानी से, खुले पानी से धो लेना, तो आपके पाए बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। और पकाना शुरू करते हैं। इससे पहले प्याज चॉप कर लेंगे, टमाटर 3 अदद, हरी मिर्चें 8 अदद, अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच। खुश्क मसालों में आम नॉर्मल घर के मसाले हैं। हल्दी 1 खाने का चम्मच, नमक हस्बे ज़रूरत, वैसे मैंने 1 खाने का चम्मच अभी लिया है। गरम मसाला 1 खाने का चम्मच, काली मिर्च 1 चाय का चम्मच, सुर्ख पाउडर मिर्च 2 खाने के चम्मच। तो चलिए शुरू करते हैं। प्याज हमने फ्राई होने के लिए रख दिए। आंच हमने तेज़ रखनी है। प्याज अच्छे से हमारा भुना जा रहा है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ वक्त के बाद हम इसमें पानी का छींटा ज़रूर देंगे ताकि प्याज जलने ना पाए। तो मसाला अच्छा सा सुनहरा हो रहा है। अब हम इसमें खुश्क मसाले और टमाटर हरी मिर्च डालें। मसाला हमारा अच्छे से बन चुका है। मैंने मसाला थोड़ा सा पीस लिया था, आप ज़रूरत समझें तो ज़रूर करें। अब हम बकरे के पाए शामिल करें। इसको शामिल करने के बाद हम अच्छे से भून लेंगे। तो पाए हमने अच्छे से भूननी है, आप देख सकते हैं। अब हम पानी शामिल करेंगे। पानी हमने इतना शामिल करना है कि ये डूब जाए पानी के अंदर, सामने ऊपर नज़र ना आए। और मैंने कुकर में डाल ली है कि हम कुकर में बनाएंगे इंशाल्लाह, ताकि जल्दी हमारा खाना तैयार हो जाए। तो आप कुकर में बनाएं, इससे ज़्यादा अच्छा, आपका टेस्ट भी अच्छा आएगा।
तो पानी हमने शामिल कर लिया है। अब हम इंशाल्लाह कुकर को बंद करते हैं और 1 घंटे का टाइम हम देंगे। अगर हमारे पाए अच्छे से गल गए 1 घंटे में तो ठीक, वरना हम ऊपर आधा घंटा और टाइम देंगे। लीजिए, कुकर हमारा खुल चुका है और हमारा पाए का सालन तैयार है। सर्व कर लेते हैं। तो हमारा खाना आज का दोपहर का लंच तैयार है। आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी लुक है। आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को लाइक करना मत भूलिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।